जब से मैंने इस गाड़ी को परचेज़ किया तब से मुझे ये गाड़ी परेशान कर रही है। हेलो एवरीवन, आज जब मैं अपनी गाड़ी को ड्राइव पर लेके गया तो मैंने एक प्रॉब्लम को नोटिस किया, और वो प्रॉब्लम ये है कि इस गाड़ी के इस नीचे वाले पार्ट से, आपने मेरी पिछली वीडियो में भी देखा होगा, मैंने आपको बताया था कि मेरी इस वाली गाड़ी के पार्ट से पता नहीं क्यों मुझे साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। तो उस साउंड की प्रॉब्लम को रिकॉर्ड करने के लिए मैं दरअसल जब गाड़ी को ड्राइव किया तो मैंने सोचा कि इसको रिकॉर्ड करना चाहिए। अब आपके सामने एक छोटी सी क्लिप पेश करता हूँ, आप उसको सुनिए और मुझे बताइए कि आपको साउंड प्रॉब्लम आ रही कि नहीं आ रही। और शायद से हो सकता है कि आपको अपनी गाड़ी में भी ऐसी ही प्रॉब्लम आ रही हो, ऐसी ही साउंड की प्रॉब्लम आ रही हो। तो अभी आप सुनिए क्लिप। तो क्लिप देखने के बाद आपको मुझे बताना है कि आपकी गाड़ी में क्या इसी प्रकार की साउंड आती है, क्योंकि एक्टिवा 125 की बिल्ड क्वालिटी को लेकर बहुत लोग बोलते हैं कि एक्टिवा 125 की बिल्ड क्वालिटी जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी, बहुत ज़्यादा प्रीमियम है। बट मैं फ़िलहाल ऐसा नहीं मानता, क्योंकि मैं एक एक्टिवा ओनर हूँ और मैंने इस चीज़ों को बहुत ज़्यादा पर्सनली नोटिस किया है कि गाड़ी एक्टिवा की जो बिल्ड क्वालिटी बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, क्योंकि गाड़ी जो है बहुत ज़्यादा साउंड करती है। आगे का मीटर हिलता है, कभी आगे के पार्ट्स हिलते हैं, कभी पीछे का पार्ट्स हिलता है, कभी कुछ हिलता है, कभी कुछ हिलता है। मतलब इस गाड़ी ने मुझे लिटरली परेशान किया हुआ है, और मुझे इस गाड़ी ने आज तक मुझे ऐसा नहीं बताया कि ऐसा नहीं फील हुआ कि मुझे इस गाड़ी में कि अभी तक कोई प्रॉब्लम ना आई हो। मतलब अलग अलग तरह की प्रॉब्लम आती है, कभी कुछ होता है, कभी मुझे लगता है ना कि जो यहाँ पास से प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पास से साउंड की इशू आ रहा है। मुझे लग रहा था कि इसका जो किक है इससे अड़ रहा है स्टैंड से, या फिर किक चिपक रहा है। मैंने हर तरीके से ट्राई करके देखा, बट फिर भी वो साउंड की इशू कर ही रहा है। और बहुत लोग को साउंड की प्रॉब्लम आ रही, तो अपनी गाड़ी को फुल कसवा के देखिए, पूरी गाड़ी के नट बोल्ट वगैरह को कसवा के देखिए, फिर भी अगर साउंड की प्रॉब्लम आ रही तो मेरे ख्याल से कुछ दोनों पार्ट्स जो हैं आपस में टकरा रहे हैं, या तो फिर आपकी गाड़ी में कोई ऐसी दिक्कत है जो कि आपको नहीं पता, या फिर सर्विस सेंटर वाले आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है, होंडा शोरूम के जेन्युइन कस्टमर केयर नंबर पर आपको कॉल करना है, और वहाँ जाके वहाँ से आपको पूछना है कि सर क्या मेरी ये गाड़ी की प्रॉब्लम ऐसे क्यों हो रहा है, दरअसल ऐसी प्रॉब्लम मेरे साथ क्यों आ रही हो कि मैंने बहुत सारी गाड़ियों को ट्राई किया, मैंने बहुत गाड़ियों को ड्राइव किया, उनकी गाड़ी में ऐसी दिक्कत नहीं आ रही, बट मेरी गाड़ी में ऐसी दिक्कत आ रही है, ऐसा क्यों हो रहा है और इसकी वजह क्या है। तो आपको ये सब चीज़ों को जानना है। अपनी गाड़ी को आप हमेशा टाइम टाइम सर्विस करवा के रखते हैं ऑलरेडी, तो उस गाड़ी आपकी मेंटेन रहेगी। और आप देखिएगा, क्योंकि आपकी गाड़ी जो है ना, और बहुत ज़्यादा साउंड का मेन इशू ना इसी एरिया से आता है। ये पूरा ये वाला एरिया, ये जो एरिया है आपको मैं शो करता हूँ, ये जो पूरा एरिया है ना, ये वाला, ये पूरा एरिया इसका, ये जो है साउंड का इशू क्रिएट करता है। और पता नहीं मेरे को समझ में नहीं आता यहाँ से साउंड क्यों आ रही है। बहुत लोग बोलते हैं कि सर भैया, जब मैं गाड़ी को थोड़ा हाई आरपीएम में चलाता हूँ तो मेरी गाड़ी जो है जर्क देती है। वो मुझे एक कमेंट आया था कि बोलते हैं कि जब मैं 50-60 के ऊपर अपनी गाड़ी को लेके जाता हूँ तो मेरी गाड़ी जर्क देती है। दरअसल गाड़ी जर्क देने की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है, बहुत ज़्यादा रीजंस हो सकते हैं। दरअसल एक खास रीज़न है, वो ये हो सकता है कि मेरे ख्याल से आपका जो गियर ऑयल है उसको आपको चेंज करवाना पड़ेगा, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा विस्कस हो चुका होगा, जिसकी वजह से आपकी जो है क्लच ड्राइव जो है प्रॉपर्ली इंगेज नहीं हो पा रहे होंगे। जो क्लच की जो बेल्ट रहती है वो प्रॉपर्ली इंगेज नहीं हो पाएगी, क्योंकि ऑटोमेटिक क्लच सिस्टम के साथ आती है, तो आपकी जो क्लच बेल्ट है वो प्रॉपर्ली इंगेज नहीं हो पा रही होगी। तो आप एक काम कीजिए, अपना गियर ऑयल चेंज करके उसके बाद न्यू गियर ऑयल को रिफ़िल कीजिए, शायद से आपकी गाड़ी की जो जर्क की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो आप मेरी जो क्लिप है आप उसको सुनिए, आप ऑटोमेटिकली भी सुन चुके हैं उस क्लिप को, और मुझे बताइए कि क्या आपको भी ये इशू आ रहा है कि आपकी गाड़ी में ये साउंड आ रही है। अगर ये गाड़ी का साउंड आ रही है तो मैं कुछ दिनों में ही सर्विस सेंटर में जाके और ये प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन है मैं आपको बताऊंगा कि आप की साउंड की जो इशू है वो गाड़ी में कैसे सॉल्व होगी, और आप भी वो टिप्स को फॉलो करके अपनी गाड़ी में साउंड की इशू को ख़त्म कर सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, लव यू ऑल गाइस।